हेलो एवरीवन, दिस इज सोल एंड इट्स बी एंड वेलकम बैक टू मुकबैंग सोल। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं 2x स्पाइसी नूडल चैलेंज कह लें या हिकअप चैलेंज कह लें कि मतलब इसमें ये है कि आपने स्पाइस खाना है इतना, मतलब कि उसके दरमियान में पानी नहीं पीना, ना ही आप दूध पी सकते ना कुछ और, कि आपको हिचकियाँ मतलब हिकअप्स आने लग जाए। ये 2x स्पाइसी नूडल्स हमने प्रिपेयर किए हैं आज के लिए। तो देखते हैं। वैसे मैंने पहले स्पाइसी खाती हूँ लेकिन मुझे हिकअप्स नहीं आए कभी भी। मतलब वैसे चक्कर आते हैं, वैसे तबीयत खराब हो जाती है, पर हिकअप्स नहीं आते। तो आज देखते हैं कि आते हैं कि नहीं आते। पानी नहीं स्टार्ट करते हैं। हम खाने के 2 मिनट बाद तक पानी नहीं पियेंगे। ओके मैं इतनी गर्म नहीं खा सकती। इसमें ऐसे भी हुक एंड ईट मोड चैलेंज नहीं है, हिकअप चैलेंज है ये। नहीं है हुक एंड ईट मोड में जीतेगा नहीं, कुछ जल्दी भी खा ली। हाँ चलो है, दोनों ही कर लेते हैं एक साथ ही, लेकिन बहुत गर्म है। गर्म में स्पाइस भी ज़्यादा लगता है। नाक में मेरे मुंह में कट भी लगे हमें। खाते हुए इतना स्पाइसी पता नहीं चला था मुझे, तभी भी नहीं लगी उसका जगह। मुझे पता चल रहा है, जब आप छोड़ोगे भी पता चलेगा। मेरी नूडल्स तो ख़त्म हो गई हैं, थोड़ा थोड़ा स्पाइस लग रहा है, पर अभी मुझे हिकअप्स नहीं अभी मुझे आ रहे हैं। हमको पानी आ गया। मेरे 2 मिनट्स तक वेट करेंगे, ठीक है? अगर 2 मिनट्स तक हिकअप्स हो गए तो ठीक है, वरना चैलेंज फेल होगा फिर हिकअप्स वाला। मेरी आंखों से पानी निकल जाएगा। देखिए ये मसाला आपके फेस पे लगना है चैलेंज करने के लिए। आपने पहले मैं रुक गई क्योंकि आपने कहा था नहीं है चैलेंज, लेकिन बोला ना लेकिन पहले वो भी था। नहीं, चले फिर स्लैप ले लेना। नहीं पहले वो बताना चाहिए था। मैं दरमियान में मैंने मैंने बोला बोला था। आप तब खा लिया मैंने था। बोला था ना, मैंने बोला मैं तब था। स्लो हो गई थी ना ना ये पहले तो शायद हमारे कट लगे थे पहले। मेरी आंखों से पानी निकल रहा है। हालांकि से ज़्यादा स्पाइसी खाएंगे हमने पहले। ये भी थोड़ी स्पाइसी नहीं है, भी 2x है। मुझे हिकअप्स का बिल्कुल भी आसान नहीं लग रहा कि मुझे हिकअप्स होंगे। मिर्ची लग रही है, मेरे होंठों में भी जलन हो रही है, पर ये वाला ऐसी नहीं है। हिकअप्स नहीं लग रहे मुझे। स्पाइसी होगी कब से भी मुझे भी नहीं लगे, चक्कर आते हैं, पर हिकअप्स नहीं लगे कभी भी। अब तक वेट करना हमने। ये अपनी ख़त्म करो। आप ही आपको से पानी आ रहा है। बताया तो है, गर्मी इतनी ऊपर फेस पहले ही हमारे वो बने हैं। ओह क्या हुआ? आप तो कहती स्पाइसी नहीं है। जुबान पे नहीं नमक का काम कर रहे हैं, जख्म नमक पे करता है। बस करें 5 मिनट्स पूरे हो जाए ना, मतलब वेट करते हैं। कब से लगेंगे बस वैसे आंसू निकल रहा है। ये शायद आपको आंसू नजर आ रहा हो अभी के, ये लट्टा पक रहा है। मुझे आंसू नहीं, बस लिप्स पे थोड़ी सी मिर्ची लग रही है, पर हिकअप्स ज़्यादा कोई असर नहीं लग रहा। गरम बहुत ज़्यादा है यहाँ पर आप तो गर्म खा लेती हो। छाली ना पड़ी होते ना तो शायद खा भी देती। मेरे यहाँ इतनी भूख लग रही हो गया। चैलेंज तो अगर हुक एंड ईट मोड में तो मैंने विन किया है। रात यार बोला था मेरी वहाँ जी चीनी मैंने उस टाइम बोल दिया था, बात हो गई थी कि हुक एंड ईट मोड भी होगा। फिर उनकी फील तो पहली यार बहुत और जो हिकअप्स चैलेंज है वो तो फेल है, क्योंकि मुझे हिकअप्स नहीं आ रहे, ना ही मुझे लगता आएंगे। नूडल्स तो स्पाइसी थे, 2x स्पाइसी थी, पर हिकअप्स नहीं हुए मुझे। तो हिकअप चैलेंज ये फेल है। हाँ, और हमने कभी कप करना हो तो हम ज़्यादा खाएंगे। आज भी की मैं जान बख्शी कर रही हूँ। आज इनको मसाला फेस पे नहीं लगेगा, ना मार पड़ेगी, ठीक है? उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए फूड या फूड चैलेंज के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।